अगर आप साकाहारी हैं तो पनीर आपको बहुत पसंद होगा साकाहारी लोगों के लिए पनीर का सेवन काफी फायदवन माना जाता है पनीर सिर्फ स्वाद में ही नहीं बलकि स्वास्त के लिए भी काफी फायदवन माना जाता है पनीर दूद से बनता है, इसलिए इसे प्रोटीन का सबसे अच्छा सुरत माना जाता है पनीर खाने से सहद को कई तैरा के फायदे मिलते हैं तो आज हम आपको पनीर खाने से मिलने वाले फायदे बताने वाले हैं लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले में एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप सचे बारते हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरू करें तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं पनीर के बेंजन किसी भी त्योहार ये समारों में नहीं हो ऐसा तो हो ही नहीं सकता क्योंकि यह बहुत ही स्वादिष्ट होता है और इसी बजह से लोग बड़े चाओ से इसका सेवन करते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि दूद से बना पनीर ने सिर्फ स्वादिष्ट होता है बलकि सेहत के लिए भी काफी अच्छा माना जाता है अगर आपको यकिन नहीं हो रहा तो आईए हम आपको बताते हैं पनीर खाने के कुछ अदूद फायदे इसलिए प्रोटीन युक्त आहारों को बेहद अच्छा माना जाता है और पनीर ऐसा ही एक आहार है इसमें अच्छी मात्तर में प्रोटीन पाई जाती है इसलिए अपने डाइट में पनीर को ज़रूर सामिल करें low fat dairy product जिसमें पनीर भी सामिल होता है यह blood pressure मरीजों के लिए सुरक्षित माना जाता है और पनीर के सेवन से high blood pressure का जोखिम भी कम हो सकता है दातों और हड्डियों के लिए लाबदायक हो सकता है पनीर पनीर को केलसेम का अच्छा सुरुत माना गया है और इसे डाइट में सामिल कर आप अपने दात और हड़ीयों को स्वस्त बना सकते हैं पाचन को स्वस्त रखने में भी सायक होता है पनीर सायद आप इस बात से बाखिफ ना हो लेकिन पाचन को ठीक करने के लिए कई वार प्रोवायोटिक की जरुरत पड़ती है प्रोवायोटिक्स एक तरह के सुक्समजीव होते हैं जो फार्मेटेट खाद्य पदार्तो या सप्लिमेंट्स में पाय जाते हैं इन प्रोवायोटिक्स में लेक्टो बेसिल्स नामक एक बेक्टीरिया होता है जिसे स्वास्त के लिए अच्छे बेक्टीरिया की स्रेणी में रखा गया है यह बेक्टीरिया पेट और पाचन के लिए लावकारी होता है और यह पनीर में पाया जाता है तो दोस्तो ये थी पनीर खाने से सहत को मिलने वाले फायदे ये फायदे आपको कैसे लेके नीचे कमेंट करके हमें जरूर बताना और ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए हमाया चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें तो मैं मिलता हूँ अबसे अगले वीडियो में तब तक कि लिए अपना ख्याल लखें जाहिंजा भालत